ये मेरा दोस्त है, आज ये क्यूब सॉल्व करेगा। तो देखते हैं भाई, तू क्यूब सॉल्व करके देगा? अबे तो आधे से ज्यादा पहले सॉल्व है। दिखाइयो। अच्छा रुक जा, मैं इसे अनसॉल्व करके आया। भाई इसके सामने अब मैं अनसॉल्व नहीं करूंगा, मैं अनसॉल्व करता हूँ। रुको गाइस, पकड़ियो भाई, तेरे साथ अब अनसॉल्व करता हूँ। पकड़ ऐसे, कैमरा ऑन है। रुक जा, इसे नीचे करना। देखो इनके सामने अनसॉल्व करता हूँ। तो गाइस देखो मैंने कर दिया, ये अनसॉल्व कर दिया। रुक जाओ, ये देखो मैंने अनसॉल्व कर दिया। अब भी खुद करेगा। कर भाई, देखते हैं करके दिखा। चल क्या बेटा, इधर देख। अच्छा देखा तो दिखाइयो। येलो व्हाइट देख, ओ भाई रेड देख। ओ बेटा रे, ओ बेटा इसे कंप्लीट कर दिया गाइस। लाइक कर दो जल्दी से। देखो गाइस ये कंप्लीट कर रहा है। अब तो ये हो गया कंप्लीट। देखो तो देखो वो गाइस वो वहाँ पे वो क्यूब सॉल्व कर रहा है। जब तक हम आपको ही बात कर लेते हैं। देखो अगर आपको मेरी वो अगर तो गाइस जितना वो क्यूब सॉल्व कर रहा है, अभी तो आपने दिखाई दिया। वो देखो अभी भी क्यूब सॉल्व कर रहा था। तो जितने में वो क्यूब सॉल्व कर रहा है, मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि अगर आपको इंस्टाग्राम पे मुझसे बातें करनी है तो वो इंस्टाग्राम की लिंक मैं बाद में डाल दूंगा। तो जितने में हम देखते हैं कि वो क्यूब सॉल्व कर रहा है। चलो भाई इसके बाद चलते हैं, अब देखते हैं इसने करना करा है। भाई दिखा, बहुत इजी है, देखो क्या अभी देख 2 मिनट में तो हो गया। दिखा कर। ये ना, और ये घुमाया, ये ले दिखाइयो पूरा सॉल्व। अबे दिखा।